कहते हैं इंसान को हर पाप की माफी मिल सकती है, लेकिन प्रेम में किए गए छल की ना तो माफी है ना इसका प्रायश्चित है। तो सोच समझ कर करना किसी के साथ छल, कपट, धोखा। श्री कृष्ण कहते हैं इंसान को हर पाप की माफी मिल सकती है, लेकिन प्रेम में किए गए छल की ना तो माफी है ना इसका प्रायश्चित है। तो सोच समझ कर करना किसी के साथ छल, कपट, धोखा। जय श्री राधा रानी। श्री कृष्ण कहते हैं इंसान को हर पाप की माफी मिल सकती है, लेकिन प्रेम में किए गए छल की ना तो माफी है ना इसका प्रायश्चित है। तो सोच समझ कर करना किसी के साथ छल, कपट,